किसान दिन भर सोता रहता है और सपना देखता है कि एक पेड़ पर जादुई आम उगते हैं। उठकर वह उस पेड़ को ढूंढता है और सच में आम पा जाता है। वह सब आम खा जाता है और सुपर तेज दौड़ने लगता है। गांव वाले हैरान हो जाते हैं, लेकिन फिर उसे पेट में मरोड़ होने लगती है। कबूतर डॉक्टर बनकर आता है और उसे आम का छिलका खिलाता है। किसान ठीक होकर पहाड़ चढ़ जाता है और अपनी ताकत दिखाता है। फिर वह फेसबुक लाइव करता है, लेकिन कोई व्यू नहीं आता तो वो रोने लगता है।